हाय, दिस इज बीना और मैं आज आपके लिए जो वीडियो बनाने जा रही हूँ उसका नाम है अमृत धारा। देखिए, अमृत धारा इससे तो नाम से ही पता चलता है कि अमृत का ही काम करेगा ये एक आयुर्वेदिक औषधि है। पहले मुझे पता नहीं था। मुझे मेरी एक फ्रेंड है, एक्चुअली मेरी बेटी की तबीयत बहुत खराब हो गई थी, बीच में उसको लूज मोशंस हो गए थे, तो मुझे उसको हॉस्पिटल लेके जाना था। तो मैंने अपनी फ्रेंड को कॉल किया, देन मैंने उसको बोला हॉस्पिटल चलना है और ऐसा वैसा। मैं बहुत परेशान हो गई थी, तो बोली मैं आती हूँ। वो एक दवाई लेकर आई, कुछ लिक्विड सा, कुछ ऑयल सा फॉर्म था और बस उसने थोड़ा सा 2 बूंद उसने पानी में मिलाया, हल्के से कुनकुने पानी में, समझ लीजिए आधे कप से भी कम, इतना कप, सिर्फ 4 या 5 चम्मच पानी होगा, उसमें सिर्फ 2 बूंद मिलाया और मेरी बेटी को पिला दिया। और यकीन मानिए उसको इतने ज्यादा लूज मोशन हो गए थे कि मुझे लग रहा था कि हॉस्पिटल कैसे जाएंगे हम लोग। उस रास्ते में मुझे उसको डायपर पहना के लेके जाना पड़ेगा। पर मतलब बस उसको मैंने पिलाया है और उसके बाद मैंने उसको सुला दिया। उसके बाद उसका लूज मोशन एकदम खत्म हो गया। उसको सर्दी हो रखी थी, वो भी एकदम खत्म हो गई। उसको थोड़ा खांसी हो रहा था, कफ एंड कोल्ड था, तो वो भी एकदम खत्म हो गया। मतलब मैं बोली यार ये क्या, ये तो जादू हो गया। तो ये जो वीडियो है ये इसीलिए मैं बना रही हूँ ताकि आपके भी बच्चों को हो सकता है इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो, तो आप फालतू में एकदम परेशान होकर के भागिए मत हॉस्पिटल। आप घर में ही जो मैं आपको बता रही हूँ मेडिसिन वो बनाइए और अपने बच्चों को पिलाइए। इवन वो आप भी यूज कर सकते हो, क्योंकि बड़ों के लिए थोड़ा ज्यादा लगाना पड़ेगा। उसका नाम है अमृत धारा। देखिए, अमृत धारा सुना मैंने बहुत था कि अमृत धारा, लेकिन उसको आप घर में भी बना सकते ये नहीं पता था। ये मुझे उसके पिताजी ने, उसके ससुर जी ने बताया। तो वो कैसे बनाना है आपको मैं बना के रख चुकी हूँ। वो ऐसे लिक्विड फॉर्म में आता है। देखिए क्या करना है, उसके लिए आपको अजवाइन का फूल लेना है। ये आपको किसी भी किराने स्टोर पे मिल जाएगा, बहुत इजीली अवेलेबल होता है, क्योंकि 5 ग्राम बहुत होता है। 5 ग्राम, ठीक है, 5 ग्राम। तो आप इंग्रेडिएंट लिख लीजिए उसके लिए क्या क्या चाहिए। 5 ग्राम अजवाइन का फूल, कपूर, देसी कपूर चाहिए होगा 5 ग्राम ही, और साथ ही 5 ग्राम पुदीने का फूल। अब आप बोलोगे पुदीने का फूल, अजवाइन का फूल ये मिलता है क्या? हाँ, तो मिलता है। और ये आप किसी भी किराना स्टोर पे जाओगे तो आपको वहां पे वो मिल जाएगा। और हाँ, ये तीनों चीज आप अलग अलग लेना, नहीं तो अगर आपने वहीं पर इकट्ठा ले ली किसी कागज में, उसने आपको पुड़िया बना के दे दिया, देन आपका वहीं पे वो पूरा मेल्ट होके पूरा वो मतलब तेल बन जाएगा। ठीक है, तो आप उसको क्या करना, अलग अलग पुड़िया बनाना, उसको लेकर आना। फिर घर में एक कांच की बोतल लेना, उसमें तीनों चीज समान मात्रा में रहेगी, उसको तीनों को एक साथ आप मिक्स करके उसको रख देना। तो वो क्या होगा, ऐसे लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, पूरा लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। 5 से 10 मिनट, 20 मिनट ज्यादा से ज्यादा लेगा, पूरा लिक्विड वो ऑयल बन जाएगा एक तरीके से। आप फिर क्या करो, उसमें 50 ग्राम नारियल का तेल अगर आप यूज करते हो तो, या तो वैसे तो नारियल का तेल ही अच्छा था, मैंने तो नारियल के तेल में बनाया है। आप नारियल के तेल में उसको मिला के रख लो, ठीक है, खाने वाले नारियल के तेल में, या फिर पैराशूट, मतलब जो खाने ईटेबल हो, जो आप वो यूज करो नारियल का तेल। उसमें उस ऑयल को पूरा मिला के रख लो, क्योंकि वो बहुत हार्ड हो जाता है। ठीक है, तो आप उसको मिला के रख लो। और जब भी किसी को लूज मोशन होता है या माइग्रेन, पता है ये तो बहुत कॉमन हो गया आजकल। माइग्रेन तो इतना कॉमन है कि आपको हर दूसरे घर में मिल जाएगा एक बंदे को या बंदी को माइग्रेन का प्रॉब्लम। तो जब भी माइग्रेन हो तो आप उसके 1 या 2 बूंद ऐसे लेकर के अपने सर में हल्का हल्का सा लगा लीजिए, माइग्रेन फुर हो जाएगा। और मैंने आपको बताया कोल्ड और कफ होता है, अगर कोल्ड कफ होता है तो आप अपने बच्चे को सिर्फ 1-2 बूंद, बहुत होता है वो, क्योंकि ऑयल मिला रहेगा, तो आप थोड़ा सा ही लीजिए। उसको छाती पे बच्चे के आपके दर्द, अगर उसको है कफ, तो उसको हल्का सा मालिश करके, हल्के हाथों से, ज्यादा रब नहीं करना है, हल्के हाथों से मालिश करके फिर उसको एक चादर से उठा करके उसको सुला दीजिए। जैसे आप विक्स वगैरह नहीं लगाते हैं उस टाइप में उसको सुला दीजिए। रात भर में तो उसका कोल्ड कफ फुर। और आप बड़ों को लिए भी, आप बड़े के लिए भी कर सकते हो, आपके हस्बैंड को या आपके पापा को या आपके भाई को, आपकी बहन को, मम्मा को, किसी को भी प्रॉब्लम हो, देन आप ये यूज करवाइए, उसको दीजिए, हल्का सा रब कर लीजिए। देखिए, कोल्ड में, कफ में, और मैंने बताया माइग्रेन में, हैजा की अगर प्रॉब्लम है, लूज मोशन में तो मैं आपको बता चुकी हूँ, कैसा भी लूज मोशन हो ये उसमें बहुत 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 फायदा करता है। अगर हैजा भी फैल जाता है, हैजा अगर किसी को हो गया है तो आप उसकी, देखिए ऐसे इंस्टेंट वो फर्क, ऐसे फायदा नहीं करने वाला। आप दिन भर में उसको थोड़ी थोड़ी देर में 2-2, 3-3 घंटे की गैप में 4-4 बूंदे, अगर बड़ा है तो 4-4 बूंदे दीजिए। और देखिए 1-2 दिन में जहां तक हो सकता है तो वो भी ठीक हो जाएगा, क्योंकि मैंने देखा नहीं है किसी को हैजा में ठीक होते हुए, पर वो ठीक होता है। मैंने उसके बारे में थोड़ा सा ऐसे रिसर्च किया, गूगल वगैरह किया, तो वो एक्चुअल में हैजा में भी बहुत फायदा करता है। ठीक है, और मैंने आपको बताना था कि कोल्ड कफ और सब चीजों में, आप जो भी दवाइयां हैं, आप एलोपैथी की दवाइयां छोड़िए और आयुर्वेदिक में अगर आपको घुसना है
तो ये आपके लिए सबसे इजी वे है यार। देखो हम क्या करते हैं, हम जाते हैं बड़ी बड़ी, और आप अगर आप आयुर्वेदिक में जाते हो तो आपको ये तो पता ही होगा कि आपको ये तो पता ही होगा कि आयुर्वेदिक दवाइयाँ हमेशा मतलब थोड़ा टाइम लेती हैं, लेकिन वो सही कर देती है। पर ये जो है ना, ये तो फर्स्ट एड का काम करेगा आपके घर में, मतलब तुरंत रिलीफ देता है, इंस्टेंट रिलीफ। सीरियसली ये देखो, बहुत परेशान करती है, इसकी रोज की आदत है। जब भी गुस्सा, जब भी हेलो बोलो, हेलो हाय, हेलो हाय बोलो, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो। हाँ, तो ये मेरा जो वीडियो है ये यहीं पे मैं खत्म करती हूँ। मैंने आपको सारी इंग्रेडिएंट लिखवा दिए हैं, आप इसे बनाइए और उसके बाद में अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, अगर यूज कीजिए। हाँ, बच्चों के लिए आप सिर्फ 2 बूंद, उससे ज्यादा मिक्स मत करना, बिल्कुल भी नहीं। 4-5 चम्मच उतने ही पानी में मिक्स करना कि जितना बच्चा उस समय उसको इंटेक कर सके। आप एक ज्यादा पानी में उसको ऐसे बना के रख दिया और फिर सोचा कि बाद में पी लेंगे, नहीं तो वो उड़ जाता है, ठीक है, वो काम ही नहीं करेगा। तो जैसे ही बच्चा बीमार है, जो भी है, या आपने भी यूज करना है, तो बड़ों के लिए 4 बूंदे इज इनफ, 4 से 5 बूंद बहुत हो गया, और बच्चों के लिए 2 बूंद बहुत हो गया। आप डाल के उसको बच्चे को तुरंत पिलाइए और तुरंत असर देखिए, ठीक है। तो ये जो वीडियो था आज का मेरा, ये इसीलिए था कि आप अपने घर में आपकी छोटी छोटी जो बीमारियां हैं उसको घर में क्योर कर सकते हो। और ये बनाइए अमृत धारा और पीजिए, जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि ये अमृत धारा है, ठीक है। तो अमृत का ही काम करेगा। बाय।